आगे सबसे पहले हम इसके इग्निशन कोइल्स हटाएंगे, स्पार्क प्लग देखेंगे कि स्पार्क प्लग क्या कंडीशन है, इग्निशन कोइल्स की क्या कंडीशन है। देन हम इसके जो ये इंजेक्टर्स लगे हुए हैं 4 इंजेक्टर्स को निकाल के चेक करेंगे कि इनमें कोई चॉकिंग तो नहीं। इन सबसे पहले इन गाड़ी के अंदर चेक करेंगे इसका फ्यूल। अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो है टोयोटा यारिस 2023 मॉडल है। कस्टमर की कंप्लेन इसमें है कि गाड़ी आइडलिंग में मिसिंग करती है। गाड़ी को मैं स्टार्ट करता हूँ अभी। गाड़ी के आरपीएम स्टिल अपनी जगह पे सही बता रहे हैं, बट गाड़ी के अंदर काफ़ी रफ आइडलिंग आ रही है। क्योंकि मैं गाड़ी में बैठा हूँ, मुझे फील हो रही है। इसके स्टीयरिंग को अगर मैं होल्ड करता हूँ तो मुझे स्टीयरिंग में भी फील हो रही है, और बज़ाहिर सीट पे बहुत ज़्यादा रफ आइडलिंग फील हो रही है मुझे। मैं आपको गाड़ी का साउंड भी सुनाता हूँ। ये मैं इंजन की तरफ आया हूँ इसके। अगर आप देखें तो इंजन काफ़ी हेजिटेट कर रहा है इसका। आप देखें इसका इंजन हेजिटेट कर रहा है काफ़ी साउंड चेंजेस। ये मैं इसके एग्जॉस्ट सिस्टम की तरफ आया हूँ। अगर साइलेंसर से मैं आपको बता सकूँ, ये साउंड से आप फील करें। जैसे माइनर अंदर जो है ना, सिलेंडर के अंदर मिस फायर हो रहा है माइनर सा। गाड़ी रजिस्ट्रेशन कुछ ज़्यादा है, इसके अंदर मिस फायर भी आ रही। इसमें हम सबसे पहले जो इसकी कवर हटा के सबसे पहले हम इसके इग्निशन कोइल्स हटाएंगे, स्पार्क प्लग देखेंगे कि स्पार्क प्लग क्या कंडीशन है, इग्निशन कोइल्स की क्या कंडीशन है। देन हम इसके जो ये इंजेक्टर्स लगे हुए हैं 4 इंजेक्टर्स को निकाल के चेक करेंगे कि इनमें कोई चॉकिंग तो नहीं। इन सबसे पहले इन गाड़ी के अंदर चेक करेंगे इसका फ्यूल, क्योंकि इस पाइप को हम हटा के इसका फ्यूल चेक करेंगे कि इसका फ्यूल किस कंडीशन में। अच्छा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि गाड़ी में बहुत ज़्यादा रफ आइडलिंग है, तो उस हिसाब से जो हमने इसमें स्कैनर लगाया उसमें P1603 इंजन इंस्टॉल हिस्ट्री, P1604 स्टार्टेबिलिटी माल फंक्शन, P1605 रफ आइडलिंग। तो जो स्टेटस है करंट के अंदर भी है और हिस्ट्री के अंदर भी कोड प्रेजेंट में है। रफ आइडलिंग, जैसे कि आपको पता है, गाड़ी की आइडलिंग सही ना हो, जैसे कि गाड़ी अभी कर रही है, ऐसा लगता है कि माइनर मिसिंग जो होती है, जैसे कोई हल्का सा मिस फायर हो रहा हो, तो उसे हम रफ आइडलिंग कहते हैं। तो ये कोड भी यही जाहिर करता है कि रफ आइडलिंग इसके अंदर हो रही है। और हम इसको देखेंगे इसके फ्रीज फ्रेम डाटा खोल के कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो हमारे पास ये जो स्टीयरिंग बना हुआ है, हम इसके अंदर पास जाके इसमें इसकी फ्रीज फ्रेम डाटा खोल के देखेंगे, जिसमें हमारे पास पता लगेगा कि क्या ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से ये हो रहा है। जिसमें मैं आपको अभी बताता चलूँ कि हमने फ्रीज फ्रेम डाटा में ये शॉर्ट FT बैंक 1 सेंसर 1, दूसरा लॉन्ग FT बैंक 1 सेंसर 1 को देखना है। तो जिसमें आप देखें 19.531 -3 सेकेंड, और उसके नीचे अगर आप लॉन्ग FT देखें तो 27.344। तो हमारे पास लॉन्ग FT जो है ना वो इनकरेक्ट आ रही है इसकी। तो हम इसको अब देखेंगे कि हमारे पास जो फ्यूल की कमी है वो किस जगह से है। अच्छा, ये भी आप देखिए कि सिलेंडर 1 मिस फायर काउंट, इसी तरह ऑल सिलेंडर मिस फायर काउंट में अगर आप देखेंगे तो इसके हमारे पास हिस्ट्री के अंदर कोई भी मिस फायर काउंट नहीं हुआ। दैट्स मीन अगर इसमें कोई ऐसी चीज़ काउंट होती तो हम इसमें स्पार्क प्लग की तरफ जाते, लेकिन यहाँ कोई भी काउंट नहीं है, वैल्यू इसकी नहीं आ रही।
तो हम इसके फ्यूल की साइड पे आके इसे डायग्नोस करेंगे। अच्छा, उसके साथ साथ हमें एक बहुत अहम और मेजर चीज़ मिली है, इसमें आप देखें रफ़ आइडल स्टेटस अगर हम देखें तो हमारे पास लो फ्रीक्वेंसी आ रही है, ठीक है। और दूसरी चीज़, रफ़ आइडल सिलेंडर नंबर 1 के अंदर हमें एबनॉर्मलिटी मिली है जिसमें ये रफ़ आइडलिंग ऑन कर रहा है। तो दैट्स मीन हमें इसके सिलेंडर नंबर 1 के स्पार्क प्लग, इंजेक्टर और उसका कंप्रेशन चेक करना चाहिए। तो चेक कर अच्छा, हमने इंजेक्टर चेक कर लिए। इंजेक्टर के अंदर तो हमें एबनॉर्मलिटी मिली, लेकिन उसके बाद हमने इंजेक्टर को शफल किया। जब हमने उसको शफल किया, जहाँ प्रॉब्लम आ रहा था, हमने उसको दूसरी जगह पे लगाया और हमने उसको डेटा लिस्ट जब चेक किया तो हमारे डेटा लिस्ट के अंदर क्या हुआ कि जो इंजेक्टर हमें सही रीडिंग बता रहा था वहाँ पे वो एबनॉर्मल रीडिंग देने लग गया। तो दैट्स मीन हमें पता लग गया था कि ये इंजेक्टर ख़राब है। तो हमने इस हिसाब से डेटा लिस्ट दोबारा उसको कलेक्ट किया कि इसमें पता लगे कि हमारे पास जो इंजेक्टर हमने शफल किया है उसकी रीडिंग क्या आ रही है। तो एग्जैक्ट हमें वही वाले जो सही इंजेक्टर निकाल के हमने उसको फॉल्टी इंजेक्टर लगाया था, उसमें हमारे पास रफ़ आइडलिंग आना शुरू हो गई थी। ये सिलेंडर नंबर 1 का जो इंजेक्टर था जो कि मिस फायर कर रहा था, इसको हमने चेंज किया और चेंज करने के बाद हमने डेटा चेक किया। यहाँ पे मैंने डेटा लिस्ट में मिस फायर और चारों सिलेंडर की रफ़ आइडलिंग मैंने सेलेक्ट किया। इसमें आप देखें जो रफ़ आइडलिंग है हमारी वो बिल्कुल नॉर्मल आ रही है, ऑफ कंडीशन में आ रही है चारों, और मिस फायर भी इसका ओके आ रहा है।